तो दोस्तों मेरे दोनों हाथों में है आयुर्वेद की 2 औषधियाँ। दोस्तों जिन लोगों को काफ़ी लंबे समय से खांसी परेशान कर रही है, उनको नज़ला हो गया है, जुकाम हो गया है, खांसी के साथ बलगम आता है बहुत ज़्यादा, फेफड़ों से बहुत ज़्यादा आवाज़ें निकलती हैं, आप तरह तरह की दवाइयाँ खाकर परेशान हो चुके हैं, लेकिन आपकी खांसी किसी भी तरह से ठीक नहीं हो रही। तो दोस्तों जिन लोगों को भयंकर खांसी हो चुकी है, तो ऐसे लोगों को करना क्या है, उनको लेने हैं 3 जायफल और लगभग 3 से 4 अकरकरा की जड़ी लेनी है। इनको दोनों को अच्छे तरीके से कूटकर एक पाउडर बना लेना है। पाउडर को सुबह शाम 1-1 चम्मच गुनगुने पानी के साथ सेवन करें और मात्र 7 दिन में आपकी पुरानी से पुरानी खांसी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। थैंक यू फ्रेंड्स।